मॉर्निंग चिल्ड्रन, टुडे वी विल बी लर्निंग अ न्यू टॉपिक साइट वर्ड्स। वी विल ऑल्सो बी रिवाइजिंग द ए साउंड वर्ड्स एंड हाउ टू यूज द साइट वर्ड्स इन द सेंटेंसेस। चिल्ड्रन, टेक आउट योर फोनिक रीडर एंड ओपन टू पेज नंबर 30। राइट डेट एंड CW ऑन टॉप। Today we will be taking a new topic, sight words. Now what are sight words? Sight words are often also called as high frequency words. They are also called as high frequency words because they are commonly used words. Children are encouraged to memorize these words so they can automatically recognize them and use it appropriately in sentences. Now let us see some sight words given in our phonic reader. A, S, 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 H, A, S has, H A S has, M Y my, M Y my, B Y buy, B Y buy, I S is, E S is, H I S his, H E S his, T H E the, T H E the, Y O U U, Y O A U. So we have seen all these words and read it spelling wise as well as phonetically. Now we will be writing all these words, the sight words, in our notebook. So let us take our notebook, write date and CW, and we will be drawing a flower and we will write as, A S as. Second sight word is has, H A S has. Then we will draw another flower. Write M Y my. The next word is B Y by. Then similarly, we will be writing another word, I S is. Next word, H I S his. The next word is the, T H E the. And the last sight word is you, Y O U U. So children, these are the 8 sight words
which we have in our phonic reader. There are many more sight words. So, let's read these words and say it once again. As has my by is his the you. Now, let's read these words in sentences. Now read. He is Pat. Ye kaun hai? Pat. That is my bag. Ye meri bag hai. The jam is on the mat. Jam mat ke upar hai. Pat has a cat. Dad has a cat in his lap. So, can you find the sight words in these sentences? Yes. Is a sight word. Similarly, is my on the. These are all sight words. Has, his, all these are sight words. So, now we know what are sight words. Sight words are high frequency words which we use frequently in the sentences. Children, take out your sunshine book and let's revise some A sound words. Open to page number 28. Write date and CW on top. A sound words. A sound words. Let's read them. A N N, A N N, P A N pen, pen yani mummy jisme sabji banati hai, aur ye hai M A N man, man yani aadmi. Next is A P app. Apple app. ये कौन सा पिक्चर है? N A P nap. Nap यानी सोना. और ये क्या है? C A P cap. Cap यानी टोपी. आपको पहननी अच्छी लगती है ना? The next word is car. हम कौन से कर रहे हैं? A R words. तो ये है car. C A R car. Red red car है ना? हमको बैठना अच्छा लगता है car में. Vroom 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 जाती है road पे. और ये है जार, J A R जार, जार यानी एक बरनी. तमारी मम्मी अंदर अथाणू भरे छे, मीठू भरे छे, इने सुकेवाय जार. And the next word is rat. 80 words करेंगे. R A T rat. और ये है cat. C A T cat. Cat यानी बिल्ली. Rat यानी चूहा. तो ये सब words हमने phonic reader में सीखे हैं ना? तो
लेट्स रीड सम मोर वर्ड्स। ओके, तो ये हम 80 वर्ड्स पढ़ेंगे। हैट, कैट, रैट, मैट, सेट। अभी ये आए एपी वर्ड्स, कैप, लैप, टैप, सैप, गैप। ये है एएन वर्ड्स, कैन, बैन, टैन, वैन, फैन। ये है एएम वर्ड्स, जैम, डैम, सैम, रैम, यम। और ये है एजी वर्ड्स, बैग, लैग, सैग, रैग, टैग। तो ये और हमारे ए साउंड वर्ड्स है। ओके, नाउ वी मूव टू द नेक्स्ट पेज। नेक्स्ट पेज पे क्या है? सेंटेंसेस। अभी हमने साइट वर्ड्स भी सीख लिए हैं, हमने ए साउंड वर्ड्स भी सीखे हैं, तो आगे हम क्या सीखेंगे? सब वर्ड्स को साथ में पढ़ना, और सब वर्ड्स जो मीनिंगफुल हो वो साथ में पढ़ने से पूरा सेंटेंस बनता है। तो आज हम पढ़ेंगे ए साउंड सेंटेंसेस, सेंटेंसेस जिसमें ए साउंड वर्ड्स हो। ओके, सो लिसन एंड रीड, देन मैच ईच पिक्चर विथ इट्स करेक्ट सेंटेंस। हमें इसमें क्या करना है? हमको सुनना है और पढ़ना है, और फिर हमको हर एक पिक्चर हर एक सेंटेंस के साथ जो सही है उसके साथ मैच करना है। तो लेट्स रीड द सेंटेंसेस। सैम हैज अ बैग। अभी ये पिक्चर्स में ऐसा कौन सा पिक्चर है जहां पे सैम के पास बैग है? ये रहा, ये लड़का सैम है और उसके पास बैग है। तो ये सेंटेंस को हम इसके साथ जोड़ देंगे। आप लोग सब जोड़ रहे हो मेरे साथ? वेरी गुड। नाउ द नेक्स्ट सेंटेंस इज, द हैट इज ऑन हिज लैप। अभी ये सब पिक्चर्स हम वापस देखेंगे। कौन सा ऐसा पिक्चर है जो उसके लैप में हैट है? ये रहा। तो ये सेकंड सेंटेंस हम जोड़ेंगे इसके साथ। ये हैट है वो उसके लैप में है। द थर्ड सेंटेंस इज, द मैन हैज अ कैप। आदमी के पास कैप है। तो ये रहा वो पिक्चर। तो ये सेंटेंस को हम जोड़ेंगे इसके साथ। द नेक्स्ट सेंटेंस इज, द बैग has a tag। बैग के ऊपर टैग लगा है। तो वो कौन सा पिक्चर है? ये रहा। तो इसको हम जोड़ेंगे बैग के साथ। बैग के ऊपर टैग लगा है। द नेक्स्ट सेंटेंस इज, द बॉल इज इन द हॉल। जो बॉल है वो हॉल के अंदर है। तो वो कौन सा पिक्चर है? ये वाला कि ये वाला? यहाँ पे बॉल है और ये बड़ा सा हॉल है जिसके अंदर बॉल है। तो वो हम जोड़ेंगे ऐसे।
और लास्ट सेंटेंस है द फैट कैट सैट ऑन अ मैट. एक मोटी सी बिल्ली मैट के ऊपर बैठी है. तो उसको हम जोड़ेंगे ऐसे. तो ये हमारे पिक्चर्स के साथ हमने उसके रिलेटेड सेंटेंसेस जोड़ दिए हैं. ओके, सो आप ये वापस रिवाइज करना मम्मी पापा के साथ बैठ के. चिल्ड्रन, टेक आउट योर 4-लाइन नोटबुक एंड वी विल बी राइटिंग ए साउंड वर्ड्स इन नोटबुक. राइट डेट एंड CW. द फर्स्ट वर्ड इज BAG बैग. BAG बैग. बैग यानी हमारी स्कूल बैग या फिर दूसरी बैग जो हम ट्रैवलिंग में यूज करते हैं. द नेक्स्ट वर्ड इज TAG टैग. टैग यानी छोटा सा लेबल जो हम बैग के ऊपर या कोई भी और चीज पे लगाते हैं. द थर्ड वर्ड इज JAM जैम. ब्रेड के साथ जो हम लगा के खाते हैं उसे जैम कहते हैं. हम जैसे बटर लगाते हैं वैसे जैम भी लगाते हैं और रोटी के साथ भी हमें खाना अच्छा लगता है. तो ये तीन वर्ड्स आप पूरी लाइन एंड तक लिखेंगे. बच्चों, आपको थोड़ा कलरिंग भी करना है ना, तो टेक आउट योर हेलो कलर्स पार्ट सी एंड ओपन योर बुक टू पेज नंबर 18. अरे ये कौन है? कैट. और उसके बाजू में कौन है? रैट. हमने ए साउंड वर्ड्स में सीखे हैं दोनों के स्पेलिंग्स, कैट और रैट. तो आज हम कैट में कलर करेंगे. राइट एट एन सी डब्ल्यू एंड यू कैन कलर द कैट ऑफ योर चॉइस. आप कोई भी कलर ले सकते हैं. आपको कौन सा कलर करना है कैट में? मुझे तो येलो करना है, तो मैं येलो कैट बनाऊंगी. ओके, सो लेट्स स्टार्ट कलरिंग द कैट. और एकदम नीटली करना, बाहर नहीं जाने देना. ओके, ट्राई टू कलर विद इन द लाइन्स. लाइन के अंदर ही करना है. ओके, सो यू कलर द होल कैट एंड देन वी मूव टू अवर नेक्स्ट पेज. ओके, ऐसे आप पूरी कैट को कलर करना. और उसके बाद हम दूसरा पेज कलर करेंगे. ओके, ये है पेज नंबर 2 और इसमें कितने सारे कलर्स है. आपके कलर बॉक्स में सब कलर्स है. तो चलो शुरू करते हैं. आपने डेट CW लिखा है ऊपर. ओके, सो दिस इज अ येलो कलर. आप इसमें येलो कलर करेंगे. ओके, पूरा कलर करना है येलो से होल. नेक्स्ट इज
स्काई ब्लू कलर। तो ये कलर लेके आप यहाँ पे शुरू करेंगे कलरिंग और पूरा करेंगे कलर। ओके, द नेक्स्ट कलर इज रेड। रेड कलर, तो यहाँ पे पूरा रेड करेंगे, पूरा यहाँ तक करना है। ओके, द नेक्स्ट कलर इज पर्पल कलर। पर्पल कलर करेंगे और पूरा यहाँ तक नीचे तक खत्म करेंगे। नेक्स्ट इज ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर करेंगे और नीचे तक खत्म करेंगे। नेक्स्ट कलर इज लाइट ब्राउन कलर, स्किन कलर। आपका नया नया कलर बॉक्स है, उसमें सब कलर्स है ना। नेक्स्ट इज पिंक कलर, रानी पिंक कलर। तो उसे भी यहां तक नीचे तक कलर करेंगे। और फिर है लाइट ग्रीन कलर। ओके, नेक्स्ट इज डार्क ग्रीन कलर, उसे भी नीचे तक कलर करेंगे। नेक्स्ट है ब्राउन कलर, उसे भी नीचे तक कलर करेंगे। एंड देन वी हैव डार्क ब्लू कलर एंड द लास्ट कलर इज ब्लैक कलर, उसे भी हम यहां तक नीचे तक कलर करेंगे। तो ये हो गया हमारा कलर चार्ट। देखो कितना सुंदर लग रहा है।